खांसी का और दमा का तिब्बे नबी का इलाज है। मेरे भाइयों, जिसको खांसी आती है, जितनी शदीद खांसी आती है, सिर्फ लंबा सजदा करो, सिर्फ लंबा सजदा करो। लोग कहते हैं कि सजदा तो होता ही नहीं है। मेरे भाइयों, मरीज़ के ना सामने 2 3 4 तकिए रख दो और उसे कहे ऐसे कर लो, ऐसे तो कर सकता है, ठीक है, और उसे कहो कि दिन में 5 टाइम 5-5 मिनट ये करो। अगले दिन 1 तकिया निकाल दो, सर थोड़ा सा और नीचे हो जाएगा। दूसरे दिन 2 तकिए निकाल दो, तीसरे दिन 3 तकिए निकाल दो, चौथे दिन 4 तकिए निकाल दो, 5वें दिन सारे तकिए निकाल दो। थोड़ा थोड़ा करके, आहिस्ता आहिस्ता करके, डे बाय डे उसको आप झुकाओगे। मेरे भाइयों, इसको सिंपल समझो। देखो, जब हम खड़े होते हैं तो ये जो हमारा फेफड़े हैं, ये सिर्फ 60 से 70% काम करते हैं, क्योंकि ज़मीन के अंदर फोर्स ऑफ ग्रेविटी है। फोर्स ऑफ ग्रेविटी इसको खींचती है। हमारे फेफड़े नीचे को खींचे हुए हैं, तो जो नीचे वाले फेफड़े हैं ये 40% काम ही नहीं करते। सिर्फ कितने परसेंट काम करते हैं? 60 to 40%। और जब हम यूं रुकू करते हैं तो इसमें करते हैं 70 to 80%। लेकिन जब हम सजदे में चले जाते हैं तो फेफड़े सारे खुल जाते हैं, और सजदे की हालत में फेफड़े 100% काम करते हैं। सजदे की हालत में फेफड़े, मेरे भाइयों, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर लोगों को पता चल जाए ना सजदे में क्या मिलता है, तो वो कभी सर सजदे से 80 बीमारियों का इलाज एक सजदा है। और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, मेरी किताब के 4 एडिशन निकल चुके हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह इतने लोगों ने फ़ायदे बताए हैं। पुरानी से पुरानी खांसी, सिर्फ मरीज़ को कहो 5 से 10 मिनट का सजदा करो, 5 से, मेरे भाइयों, बेहतरीन इलाज है। उसके साथ एक कावा दो, और ये कावा भी अदरक, लहसुन, दालचीनी। ये जो अदरक है ना, अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया, जब जन्नती जन्नत में जाएंगे उनको सबसे पहला मशरूब कौन सा मिलेगा? मेरे भाइयों, अदरक एक अल्लाह की वो बेहतरीन नेमत है। और आपको पता है कि मोनोपोली के ज़रिए अदरक के अंदर केमिकल डाला जा रहा है। सिर्फ क्या डाला जा रहा है? और जो हमारा असल अदरक था ना, जिसको हम क्या कहते थे, देसी अदरक, वो दुनिया से वैसे ख़त्म किया जा रहा है। मेरे भाइयों, देसी अदरक की डिमांड करो। हमने मांगना छोड़ दिया, उन्होंने देना छोड़ दिया। हाँ जी, तो अगर अदरक ना मिले तो सुंड ले लीजिए। अदरक लो 1 इंच का टुकड़ा, 3 से 5 किलो देसी लहसुन के लो, और 3 इंच की 3 डंडियां दालचीनी की लो। 2 कप पानी में डालो और उसमें 1 चम्मच गुड़ डालो, गुड़। और गुड़ वो लेंगे जो रंग काट के बिना है। मेरे भाइयों, इसका कावा बनाओ, सुबह दोपहर शाम उस मरीज़ को दो। इंशाल्लाह ये जो खांसी और दमे का इलाज है, बेहतरीन है। इसका सवाल है आगे, होम्योपैथिक तरीका इलाज के बारे में आपकी क्या राय है? मेरी राय यही है कि उसमें ज़्यादा अल्कोहल होती है, मैं तो उससे इज्तनाब ही करता हूँ। कि किसी ने सवाल पूछा, यूरिक एसिड का इलाज बताएं। सिर्फ खाना खाने से आधा घंटा पहले जो पानी पीना है, उसमें आप सेब का सिरका मिलाओ, बेहतरीन इलाज है। यूरिक एसिड के लिए एक और बेहतरीन इलाज है, ये जो मूली होती है ना, मूली को काट लो, इसके ऊपर नींबू निचोड़ो और ज़रा सा उस पर काला नमक लगा के सुबह सुबह नहार मुझे पियो। यूरिक एसिड का बेहतरीन इलाज है।